असलकम वरम्बल वरकू आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सिंपल औरगेनोपैथी और मैं हूँ आपकी मेज़बान तबीबा निदा साविर फ्राम लाहौर इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे आज हम लोग एक मौसम बहार की सब्ज़ी के ऊपर जो है वो बात करेंगे जिसका सिंधी नेम पंजाबी और हिंदी नेम जो है वो कचनार है और उर्दू में इसको कचनाल भी बोला जाता है ये एक हिंदी दरख्त है और इसका हिंदी नाम जो है वो कचनार है जो कि थोड़े बहुत फर्क के साथ तमाम दर जुबानों में जो है वो बोला जाता है इसका पौधा जो है वो शहतूत के दरख्त के बराबर होता है पत्ते किसी कदर गोल होते हैं लेकिन दरमियान से दो बराबर हिस्सों में चिरे हुए होते हैं फलियाँ एक बालिश भर लंबी और किसी कदर जो है वो चिपटी होती हैं इनमें पाँच से बारह तक जो है वो बीज होते हैं अचनार का जो दरख्त होता है उसको एक किस्म का भूरे रंग का गूंद सा भी लगता है जो बाजार में सीम की गूंद के नाम से फरोख्त होता है रंगत के एतबार से अगर आप लोग देखें तो छाल जो उनकी होती है वो गहरे खाकी रंग की होती है गूंद का रंग जो होता है वो भूरा होता है और जायके में जो फूल होते हैं वो खुश जायका होते हैं इसके तो इसकी जो पैदाइश है वो हिंदुस्तान पाकिस्तान के बाग़ात में इसकी पैदाइश होती है और इन जगहों पर इसकी काश्त की जाती है जहाँ तक बात किया जाए इसके मिजाज के बारे में तो मिजाज जो है वो इसका उजलाती आसाबी मिजाज की हामिल है यानी सर्द खुश्क मिजाज होता है उजलाती असाबी है यानी उज़लाती महारक है गुद्दी मुस्क्की है और असाबी महल है तो ये खून का जो सा कवाम होता है वो उसको गाढ़ा भी करती है और जो खिलते बलगम है उसका ख़ात्मा कर देती है और इसके साथ साथ सौदा का जो है ये इजाफ़ा करती है अब हम लोग बात करते हैं इसके फ़वाद के ऊपर कचनार जो है वो मौसम बहार की एक उमदा सब्ज़ी है इसका जो फूल होता है और इसकी छाल होती है वो तबी खूसियात के बास बहुत ज़्यादा कार आमद होते हैं इसकी जोन सी फलियाँ होती हैं उसका अचार भी बनाया जाता है जो कि आंतों के अमराज़ के लिए बहुत अच्छा होता है जितने भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं इन्फ्लीमेंट्री मसाइल होते हैं कुत मुदाफ़ियत की कमी होती है जिगर हो गया डायबिटिक पेशेंट्स अल्सर के मरीज़ ट्यूमर और मदे के दीगर मसायल से बचने के लिए भी इस मौसमी सब्ज़ी का इस्तेमाल जो है वो ज़रूर करना चाहिए Uh, कचनार की जोनसी कलियां कलियाँ होती हैं वो बहुत ही मज़ेदार किस्म की एक सब्ज़ी बन जाती हैं और कली जोनसी होती है वो जितनी नाजुक और ख़ूबसूरत होती है पकने के बाद उतनी ही लजीज़ हो जाती है तो आजकल जैसा कि इसका सीज़न है और बहुत थोड़े से शॉर्ट टाइम के लिए आती है चंद एक वीक के लिए ही ये बाज़ार में अवेलेबल होती है तो आज क्योंकि आजकल इसका सीज़न स्टार्ट हुआ हुआ है तो इसके तबी खूसियात और फ़वाद क्या हैं उसके बारे में आप लोगों को आगाही दूंगी ताकि आप लोग इसको ज़रूर इस्तेमाल करें और आप इसको आसानी के साथ सब्ज़ी वालों के पास आपको ये दस्तयाब हो जाती है और इसको आप लोग इस सब्ज़ी को गोश्त के अंदर कीमे के अंदर बना कर खाएँ तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का इसका टेस्ट जो है वो बनता है ठीक है जी तो चूँकि ये देर से हज़म होती है इसलिए इसका सालन वग़ैरह पकाते हैं तो उसके अंदर हम अदरक दही स्पाइसेस, गर्म मसाला ज़्या ये चीज़ें डालकर हम लोग बनाते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का जो है वो सालन जो है वो इसका तैयार हो जाता है वैसे तो हमारी ये कोशिश होती है कि हर मौसम की सब्ज़ी हो फल हो आप उसको ज़रूर इस्तेमाल करें क्योंकि वो आपको मौसम के जितने भी असरात होते हैं और मख्त बीमारियाँ होती हैं उनसे ये आप लोगों को बचाती हैं इसीलिए आपकी मालूम के लिए हम इनके फायदे को बयान करते हैं ताकि आप लोग जो हैं वो इससे मुस्फ़ी होते रहें कचनार जौन सी है ये अपनी हाइपोग्लाइसेमिक खसूसियात के बायस जो से डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनके लिए एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ है खून को भी साफ करती है आपके स्टमक को जो है वो तकवीत देती है आपके जिसम को जो है वो तकवीत देती है एंटी इनफ्लूमेटरी खसूसियात की हामिल है जिसकी वजह से जल्द की जितने भी टाइप की बीमारियाँ होती हैं उनको ख़त्म करने के लिए भी इस्तेमाल होती है और कै वग़ैरह रोकने के लिए भी अद्वियात के तौर पर इसका जो है वो इस्तेमाल किया जाता है ठीक है जी तो बेशुमार किस्म के इसके जो है वो हैं वो खवास हैं चूँकि मैंने जैसा कि बताया कि ये वजलाती मिजाज की हामिल है और ज़्यादातर जो है वो गज़ाए दवाई होने की वजह से हम इसकी फलियों को जब इस्तेमाल करते हैं चूँकि इस ये जो है ये अपने अंदर खून और फुलाद का रंग जो है ये रखती है इसलिए अगर आप इसको बतौर गज़ा खाने में इस्तेमाल करें तो बेहद ख़ून जो है वो भी पैदा होना शुरू हो जाता है जिसम का जो उन रंग है वो सर्ख सुर्ख सा हो जाता है और यही वजह है कि बहुत ज़्यादा कमज़ोर लोग और फ़करो दम के मरीज़ों को अगर आप इसको ऐज़ सालन ऐज़ अचार किसी भी तरह से बनाकर आप लोग जो हैं वो इसको, इसको इस्तेमाल करवा सकते हैं इसके अलावा जो है क्योंकि ये रतूबात को जो है वो ड्राई करने की खसूसियात रखती है इसलिए इसके इस्तेमाल से जो उनसे दस्त होते हैं संग्रहनी होती है और नज़ला ज़ुकाम वग़ैरह उसको भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है और जितने भी जिनसी अमराज हैं उसके अंदर खूस जो मर्दों के अमराज हैं उसमें जो जोफ़ेबा जो है और जरियान मनी है इन किस्म के मसाइल पर भी ये बेहद अच्छा काम करती है और जो जनाना जिनसी अमराज हैं यानी कि जिसमें औरतों के रहम के मसाइल हैं उनका यूट्रस का कमज़ोर होना है या लिकोरिया के प्रॉब्लम है या बाजपन का प्रॉब्लम है उसके लिए भी बहुत ही बेह रीन चीज़ है इंडियन लोग अमूमन जो है ये फोड़े पिंसीयों को तहलील करने के लिए इसकी जो फूल होते हैं उनकी पल्टस बनाकर जो है वो बांधते हैं उससे क्या होता है कि फोड़ा जो होता है वो बहुत जल्दी पक जाता है और बहुत जल्दी जो यानी हम कह सकते हैं कि दिनों के अंदर जो ज़खम होते हैं वो भी बंद होने शुरू हो जाते हैं इसके अलावा पेट के जो उनसे कीड़े होते हैं उनको मारने के लिए और जिसम से ख़ारिज करने के लिए खसूसा छोटे बच्चों को इस किस्म के मसाइल जो हैं वो हो जाते हैं तो इसके जो फूल होते हैं और कोमपले होते हैं उनका जो शानदा वगैरह अगर पिलाया जाए तो बच्चों को जो उनसे केचुए हो जाते हैं वो मर भी जाते हैं और उनको ख़ारिज करने के लिए भी बहुत ही बेहतरीन चीज़ है तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि जितनी भी एक्स्ट्रा रतूबात होती हैं उनको फना करता है और जब भी ख़ून के अंदर बलगमी रतूबात बढ़ जाती हैं ज़्यादा हो जाने से फोड़े पिंसियाँ निकलना शुरू हो जाती हैं तो इसके इसका जो सा पोस्त होता है उसका सफूफ आप अंदरूनी और बैरूनी तौर पर अगर इस्तेमाल करें तो ये जो है वो खून की सफ़ाई भी करती है इस वजह से आप इसको मुसफ़ी खून भी जो है वो कह सकते हैं ठीक है जी तो चूँकि इसका मिजाज जो उनसा है इंतहाई सर्द खुश्क मिजाज होता है इसलिए इसके इस्तेमाल से जो खून का कवाम होता है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है शरियाने जो उनसी होती हैं वो सुकड़ती हैं और खून का अखराज जो उनसा है वो बंद हो जाता है इसलिए अगर कभी किसी को खूनी बवासीर हो खूनीहाल हों और कसरत तमस यानी जिन ख़वात को जो है वो बहुत ज़्यादा उसके अंदर भी आप इसको जो है वो कसरत तमस को रोकने के लिए यानी ज़्यादा ब्लीडिंग होती है उसके रोकने के लिए भी आप इसको फैला सकते हैं जिससे फोन खून जो है वो उसका अखराज वग़ैरह बंद हो जाता है ठीक है जी तो इस तरह से इसके मज़ीद बेशुमार जो हैं वो फ़वाद हैं जिनके ऊपर अगर हम लोग बात करें तो उसके लिए हमें लंबे चौड़े जो हैं वो वक्त की भी ज़रूरत होगी और इसके जो अहम अहम किस्म के फ़वाद थे खसूसियात थी बच्चों में और बड़ों बूढ़ों में जल्दी अमराज के लिए डायबिटिक पेशेंट के लिए और जो है वो ज़ख्मों वगैरह के तहलील करने के लिए उनके ऊपर जो है वो मैंने रोशनी डाल दी तो इसका सीज़न है आप इसको ज़रूर ख़रीदिए इसको मज़ेदार किस्म का रेडी कीजिए बनाइए और आप इसको, इसको इस्तेमाल कीजिए उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की वीडियो लेक्चर से आप लोगों को भरपूर फ़ायदा होगा मुझे अपने दुआ में याद रखिए व वरहम्ला